बहुत समय पहले की बात है। वृंदावन में एक गरीब ग्वाला रहता था। उसका जीवन बहुत कठिन था। परिवार के पास खाने को भी मुश्किल से अनाज होता, लेकिन उसके मन में श्री कृष्ण के लिए असीम भक्ति थी। वह हर दिन यमुना किनारे जाकर भगवान का नाम जपता, परंतु उसके मन में एक पीड़ा थी। हे कन्हैया, मैं भी आपकी पूजा करना चाहता हूँ, लेकिन मेरे पास न तो धन है, न ही साधन। एक दिन गांव में एक साधु महाराज आए। उन्होंने ग्वाले से कहा, वत्स, भाद्रपद मास की शुक्ल एकादशी को जल झूलनी ग्यारस का व्रत रखो। इस दिन अनाज नहीं खाना, केवल फल, दूध और दही का भोग लगाना। प्रातःकाल नदी में स्नान करके भगवान विष्णु का स्मरण करना और रात्रि में ढोल बजाकर जागरण करना। इससे तुम्हारे जीवन के सारे संकट दूर होंगे। ग्वाला प्रसन्न हो गया और बोला, महाराज, मैं यह व्रत अवश्य करूंगा। व्रत का दिन नजदीक आ रहा था, लेकिन उसकी गाय बीमार हो गई। घर में दूध नहीं था, भोजन भी नहीं था। ग्वाले ने मन ही मन श्री कृष्ण से प्रार्थना की, हे कन्हैया, अगर आप मेरी भक्ति से प्रसन्न हैं, तो कृपया करके मेरी मदद करें। रात में उसे स्वप्न में श्री कृष्ण के दर्शन हुए। मुस्कुराते हुए कान्हा बोले, प्यारे ग्वाले, कल प्रातः यमुना किनारे जाना। तुम्हें वह सब मिलेगा जो तुम्हारे व्रत के लिए आवश्यक है। अगली सुबह जब वह यमुना किनारे पहुंचा, तो उसने देखा उसकी गाय स्वस्थ खड़ी है और उसका थन दूध से भरा है। आंखों में आंसू आ गए। ग्वाले ने भगवान को धन्यवाद दिया। उसने स्नान किया, व्रत रखा और रात्रि में ढोल बजाकर कीर्तन शुरू किया। ढोल की थाप पर वह गा रहा था, गोविंद बोलो, गोपाल बोलो, जय श्री कृष्ण बोलो। जैसे ही उसका स्वर गूंजा, पूरा वृंदावन भक्तिमय हो गया। अचानक जल में से एक दिव्य प्रकाश निकला और स्वयं भगवान विष्णु प्रकट हो गए। भगवान बोले, वत्स, तुम्हारी श्रद्धा और भक्ति से मैं प्रसन्न हूं। आज से ये व्रत ढोल ग्यारस कहलाएगा। जो भी श्रद्धा से जल में स्नान करेगा, अनाज का त्याग करेगा और रात्रि में मेरा नाम लेकर ढोल बजाएगा, उसके जीवन के सभी पाप नष्ट हो जाएंगे और उसके घर में सदैव सुख समृद्धि बनी रहेगी। ग्वाला विहल हो गया। आंसुओं में उसने भगवान के चरणों में प्रणाम किया। अगर आप भी जीवन में सुख, शांति और समृद्धि चाहते हैं, तो इस भाद्रपद मास की शुक्ल ग्यारस को श्रद्धा और भक्ति से जल झूलनी ग्यारस का व्रत अवश्य करें। भगवान श्री कृष्ण की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। जय श्री कृष्ण।